पीसीएस की तरफ से एबटाबाद में फर्स्ट ऑटो शो है। पीसीएस का मतलब है पाकिस्तान कार सोसाइटी, उनका फर्स्ट ऑटो शो है। तो हम जा रहे हैं आज कुछ क्लिक्स फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करने। तो हम यहाँ से जाएंगे दोस्त के पास, दोस्त से गाड़ी उठा के फिर मिलेंगे आपसे और फिर वहाँ से जाएंगे ऑटो शो पे। तो कंटिन्यू करते हैं यहाँ से, तो मिलते हैं आपसे कुछ देर के बाद। हम लोग आ गए हैं, गाड़ी सर्विस हो चुकी है। वो भी हमने कहा था साथ में सर्विस करवाएंगे, लेकिन वो तो दोस्त ने सर्विस करवा दी है और गाड़ी सर्विस करके ये खड़ा है जी भाई हमारा प्यारा दोस्त आदि। ये है गाड़ी, हम इस पे जाएंगे। क्यों व्हाट्सअप ब्रो, क्या हाल है? ठीक हो? ना ठीक है। हाँ, गाड़ी सर्विस होगी भाई होगी। ये देखें भाई जान, गाड़ी शाड़ी सर्विस करवा के बंदा रेडी हो के हमारा वेट कर रहा था। तो ये गाड़ी है आदि की, इसमें हम जाएंगे। तो बाकी कुछ 2-4 दोस्त और हैं, उनका वेट करेंगे। इंशाल्लाह क्रू बना के जाएंगे फिर साथ। तो क्या सीन है, क्या तैयारी पूरी है? ये चेक करें जी, भाई ने तो गाड़ी फुल चमका के रखी हुई है। चमका दी है सारी, ज़बरदस्त हो गया, गुड हो गया। बाकी इंशाल्लाह 2 दोस्त और आ जाएं, उनके साथ क्रू बना के चलते हैं, फिर आपसे मिलते हैं वहीं पे। भाई लोग, जैसा कि आप लोगों को बताया था कि एक और दोस्त का वेट कर रहे हैं हम लोग, तो दोस्त का वेट कर रहे थे, वो भी आ गया, उससे भी मिलवाते हैं आपको। ये इसकी गाड़ी है, तो बाकी से भी मिलवाते हैं फिर आपको, इससे मिलवाते हैं फिर जाते हैं। एक 2 बंदे और थे, उनसे भी मिलवाना था। क्रू बना के चलते हैं, फिर जाते हैं, फिर इंशाल्लाह आपको एंट्री सीन भी बताते हैं। तो इसे भी मिलवाते हैं आपको, देखते हैं क्या टाइम लगाया इसने। अस्सलाम वालेकुम, तला क्या हाल है? ठीक है, वेट करवा दिया है भाई लोग, ये भी आ गया, इसका वेट था, ये भी आ गया। बाकी 1-2 बंदे और हैं, वो भी आए, फिर उनसे भी मिलवाते हैं और फिर चलते हैं ऑटो शो की तरफ। जिन दोस्तों का बाकियों का वेट था वो भी आ गए हैं, तो आपको उनसे भी मिलवाते हैं और फिर यहाँ से निकलते हैं, चलते हैं। तो दिखाता हूँ, उनकी गाड़ियाँ भी आ गई हैं। ये जी चलें, इनसे भी मिलवाते हैं आपको, तो देखते हैं फिर क्या बनता है। हेलो जैसी, क्या हाल है? सस्ते ब्लॉगर। हाँ, सस्ते ब्लॉगर, सुना क्या मजे है। चल फिर मामे लेट हो गए हैं, तो निकलते हैं, फिर वहीं पे ही करते हैं। ठीक है, चल चलते हैं, फिर आपको भी बताते हैं। ये भाई भी हैं, क्या हाल है भाई जान? ठीक है, ठीक ठाक आप से। चलें चलते हैं, बहुत लेट हो गए हैं, 12 बजे जाना था और हम लोग जो है ना 1 ही बज गए। ये हो गई भाई लोग, एक ये है हमारी, एक ये, एक आगे है, एक ये बाइक वाला भी है भाई, एक साथ हमारे बाइकर हैं। क्या हाल है भाई, कैसे हैं? ठीक है, बस एक ये बाइक हो गया हमारे साथ, एक ये गाड़ी हो गई, एक ये है और एक ये गाड़ी है। तो चलते हैं, और साथ साथ वीडियो शूटिंग भी हो रही है। बाइक वाले के भाई के हैं डीजल लाने, तो वो डीजल लेके आए, फिर स्मोक का सीन होगा। तो फिर कोई वहाँ पे जो है ना 10 किस्म की एंट्री मारेंगे, तो उसके बाद करते हैं कुछ थोड़ी सी वीडियोस वगैरह बना लें। तो बाकी वेट करते हैं, फिर आते हैं, तो फिर सीन बनता है ये जी।
का सीन है, चेक करें माशाल्लाह। भाई ने क्या ब्यूटीफुल रखी हुई है माशाल्लाह। ये कुछ इंटीरियर सीन है इसका। मोमो का डीप का स्टेरन लगा हुआ है, ये देखें जी, ये देखें माशाल्लाह। हैवी किस्म का रिम लगाया हुआ है भाई ने, चेक करें, चेक करें। फुल खर्चे हैं भाई, फुल खर्चे हैं इसके, काम देखें। हैवी किस्म की शिशके हैं। तो बाकी इन्होंने लगाए हुए हैं, डीप स्टेरन लगाया हुआ है, ये देखें, ये लगे हुए हैं। बाकी ये देखें, वाह, फुल बेसबॉल के भाई ने डंडे रखे हुए हैं भाईजान, ये चेक करें, ये जी फुल शिशके। You ain't finna play hard. Shawty gon' get Young got no one that back calling me splurge. Let me jump right up. वापस। तो सीन्स कुछ ऐसे थे कि वहाँ पे डस्ट काफ़ी ज़्यादा थी, कार्स काफ़ी ज़्यादा आई हुई थी, लेकिन डस्ट काफ़ी ज़्यादा थी, जिसकी वजह से जो है ना हालात आप देख सकते हैं क्या बन गया है। बालों को देख के आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या सीन होगा, किस कदर डस्ट होगी। तो जिन्होंने यूट्यूब को फॉलो नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। तो अगर आप भी कार लवर हैं तो वेट करें हमारी और वीडियोज़ के लिए। तो फिर आप बताएं कि आपको कैसी लगी हैं, और एडिटिंग ट्यूटोरियल्स भी इंशाल्लाह आगे देंगे हम। जैसे जैसे आप सपोर्ट करेंगे वैसे वैसे हम आपको मज़ीद अच्छी अच्छी एडिटिंग्स, तो शो सम लव।